हेलो गाइस, हम स्वागत करते हैं आपका चैनल A to Z मेडिकल वाला। आप देख रहे हैं ये मेरे हाथ में कोरेक्टी सिरप लग रही है। ये कितने दिन भी पुरानी खांसी हो उसमें फ़ायदा करती है। ये 5 दिन हो 10 दिन खांसी पुरानी हो उसमें भी फ़ायदा करती है। और ये इसका फॉर्मूला है ट्राइप्रोलिडिन हाइड्रोक्लोराइड एंड कोडिन फॉस्फेट कफ सिरप। ये आपके फ़ायदा करती है एंटी एलर्जी, एंटी टूसिस और फॉर ड्राई कफ। हाँ जी, शुगर फ्री भी है। जिनकी शुगर की बीमारी है उनमें भी फ़ायदा करती है। और कोई भी आप आइटम लें, कृपया करके अपनी एक्सपायरी चेक करके लें और मैन्युफैक्चरिंग चेक करके लें। ये अंदर से ऐसी निकलती है। और इसकी एक्सपायरी बताता हूँ मैं आपको, मैंने देख बताना भूल गया। इसकी एक्सपायरी है जुलाई 24 और अगस्त है मैन्युफैक्चरिंग 22। ये आपको लेनी है 2.5 साल, 2.5 ml। 2.5 ml लेनी है ये आपको 10 साल तक के लिए, और 15 साल तक के लिए 3.5 ml। और हल्का हल्का सा गुनगुना पानी पी लें, उसके ऊपर से खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। धन्यवाद। लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को A to Z।